स्वागत है दोस्तों आप सभी को टिकिराज यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi Note 3 या फिर किसी भी Redmi मोबाइल में यदि आपका नोटिफिकेशन साउंड काम नहीं कर रहा है, नोटिफिकेशन साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, तो उसे आप कैसे फिक्स कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो के साथ बने रहिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा देना। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको कुछ रीज़न की वजह से जो है आपको नोटिफिकेशन साउंड में प्रॉब्लम आता है। तो आपको क्या क्या करना है मैं आपको बताऊंगा, कम से कम 3 सेटिंग्स वगैरह बताऊंगा, तो वीडियो के साथ बने रहिएगा। चलिए सबसे पहले तो आप अपने मोबाइल के सेटिंग्स पे चले जाइए और यहाँ पे आप चले जाइए साउंड एंड वाइब्रेशन पे। ठीक है, अभी दोस्तों देखिए ज़्यादातर क्या होता है कि हमारे मोबाइल में जो है वॉल्यूम बहुत ही डाउन होने की वजह से भी कभी कभी हमें लगता है कि साउंड काम नहीं कर रहा है। तो आपका ये रिंगिंग वॉल्यूम को भी आप एक बार चेक कर लीजिएगा। ठीक है, तो यहाँ पे रिंगिंग वॉल्यूम आपका फुल होना चाहिए। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे उसके बाद में आप जैसे कि हो गया रिंगिंग वॉल्यूम, और दूसरा हो गया दोस्तों यहाँ पे साउंड जो हो गया आपका डिफ़ॉल्ट नोटिफिकेशन साउंड हो गया यहाँ पे, ये तो आपका अलग हो गया। चलिए हम यहाँ पे देख लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपका डायल पैड टोन हो गया, इसे आपको ऑन रखना है। ये आपका डायल पैड में साउंड काम करेगा, टैप साउंड, और यहाँ पे स्क्रीन लॉकिंग साउंड, स्क्रीन शॉट का साउंड, और ये साउंड जो है ऑल साउंड में काम करेगा। ठीक है, इसे आपको ऑन रखना है। तो दोस्तों ये तो है कंप्लीट सेटिंग, जिसके मदद से आपका नोटिफिकेशन साउंड का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए। बाय चांस आपका साउंड का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है, आप क्या कर सकते हैं, अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट करके देखिएगा। रीस्टार्ट करने के बाद में उसके बाद में एक बार अबाउट फ़ोन पे भी आ जाइए, सिस्टम अपडेट एक बार चेक कर लीजिएगा। सिस्टम अपडेट आया है तो सिस्टम को अपडेट कर लीजिएगा। कभी कभी हमारे साउंड के अंदर में कुछ अपडेट आने की वजह से भी हमारा जो है ये अपडेट नहीं करने की वजह से हमारा साउंड काम नहीं करता है। ठीक है, तो इसीलिए दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, आपको इसे अपडेट कर लेना है यदि अपडेट आया है तो दोस्तों ये 3-4 सेटिंग करने के बाद में तो डेफिनेटली भी आपका साउंड का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे फिर भी आपका साउंड का प्रॉब्लम ख़त्म नहीं होता है, तब तो दोस्तों आपका मदरबोर्ड का जो स्पीकर होता है वो ख़राब होने की वजह से भी आपको प्रॉब्लम आ सकता है। वो केस में तो आपको जाके रिपेयर करना ही होगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।